जा यार भाई, लाइन में लग यार। अरे तुम सुनो तो सही मेरी बात। समझ में नहीं आ रही तेरे को बोल रहे हैं कि जहाँ से हट हट आ गया। चलो दुकान ही नहीं खोलनी मुझे। दुकान तेरी है। ओ भैया भैया ओ भैया। बाबा बहुत दूर से आए हैं, कुछ दे दो। ये लो बाबा 10 रुपए। बाबा बहुत खुश हुए। बोल बच्चा क्या मांगता है? मेरे 10 रुपए वापस दे दो। भैया बस बस बस। कितना हुआ? 40 भैया 20 नहीं 40 हुए 40। तू भी तो मेरे साथ आया, तेरा भाड़ा मैं क्यों दूं? पप्पू जल्दी भागो जल्दी भागो। क्या हो गया? सुना है भारत ने हिंदुस्तान पर अटैक कर दिया है। तुम्हें डरने का जरूरत नहीं। क्यों? अरे क्योंकि हम लोग तो इंडिया में रहते हैं। नो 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 नो। अरे भैया कहाँ लगो? जाओ पीछे, कब से खड़े हैं हम यहाँ पे। अरे भैया मैं। जा यार भाई, लाइन में लग यार। अरे तुम सुनो तो सही मेरी बात। समझ में नहीं आ रही तेरे को बोल रहे हैं कि ये देखिए भाई साहब, पबजी ज्यादा खेलने का हाल। ये लड़का इतनी ज्यादा पबजी खेलता था, अपने घर वालों के कहने के बावजूद सारा दिन पबजी में लगा रहता था, और आज ये इसका ये दिमाग का हाल हो गया है। सड़कों पर एनिमी ढूंढ रहा है, दुश्मन ढूंढ। इंग्लिश में मुझे अपने पास बुलाओ। आपको? हाँ। कम हेयर। अरे वाह वाह, आती है भाई, आती है, वेरी गुड। अब मुझे वापस भेजो इंग्लिश में। हाँ। कम हेयर।